चलिए तो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन इन एंजियोस्पर्म, तो सेक्स ऑर्गन ऑफ द एंजियोस्पर्मिक प्लांट इज कॉल्ड एज ए फ्लावर, ओके, बिकॉज ऑफ फ्लावर बियरिंग द मेल सेक्स ऑर्गन एंड्रोशियम एंड फीमेल सेक्स ऑर्गन गाइनोशियम. ठीक, एंड्रोशियम एंड गाइनोशियम दिस टू आर नेसेसरी पार्ट ऑफ द फ्लावर, नेसेसरी वर्ल्ड ऑफ द फ्लावर, बिकॉज ऑफ बोथ आर सेक्स ऑर्गन. While the epicalyx, calyx and corolla are accessory part, a vegetative part of the flower. Let us see, in general sense, what we call to flower? Soft, colorful, most attractive, having fragrance. Repeat again, the part of the plant, the part of the plant, which is a which are soft, colorful, most attractive and having, ठीक है, and having fragrance known as flower. But according to biology, Goethe stated that the flower is the modified shoot bearing floral leaves or bearing sex organs. Is it clear? Generally, calyx, corolla, androecium, gynoecium, these four part, again, calyx, corolla, androecium plus gynoecium, these four part are called as a floral leaves. As we know that, Goethe is saying that flower is the modified shoot. Shoot means the part of the plant which lies just above the ground. Means the part of the plant having the node, having the stem, leaves, flower and fruit. That is the shoot. So as Goethe stated that flower is the shoot, it means flower must have the stem, yani node, internode, leaves. ठीक है, if flower has node, internode and leaves, then we call it what we call it, shoot. So here it is clear, Goethe observed distinct node and internode in Cleom gynandra plant. Where Goethe observed that? Goethe observed in Cleom gynandra plant. Let us see, this is the VS or vertical section of the flower. Here you can see that if you draw a picture of the flower, you will first see that pedicel. This is the pedicel which arises from the node. Okay? Earlier we already discussed that the leaves, flower, fruit are branches. Always arises from the node. Leaves, flower, fruit are always arises from the node. Never be from the internode of the stem. Why? Because of the growing bud present only in node, never in internode. So due to presence of growing bud at node, the leaves, flower, fruit and branches are always arises from the node. Now, let us see the how we can prove. Generally listen to it. Class 12th mein ek question aata hai ki how will you prove that flower is the modified shoot? Ye statement aata hai 12th mein 2 mark ya 3 mark mein aata hai. Ab kaise prove karenge कि फ्लावर एक सूट है, स्टेम है, लीव्स है, फ्लावर है. ठीक है, तो ये एक वीएस डायग्राम बना है. इस डायग्राम में फ्लावर का पार्ट आपने 11th में पढ़ा है. पहला पार्ट आता है पेडिसेल, ठीक है, और इसी पेडिसेल का टर्मिनल पार्ट क्या हो गया बेटे, ये कंप्रेस हो गया है, और कंप्रेस्ड टर्मिनल पार्ट ऑफ द पेडिसेल, ठीक है, कंप्रेस्ड
terminal part of the pedicel is known as thalamus. ठीक है, और इसी thalamus पर लगे होते हैं फ्लोरल लिप्स. वो कौन कौन से फ्लोरल लिप्स होते हैं? कैलिक्स, करोला, ठीक है, कैलिक्स, करोला, एंड्रोशियम, गायनोशियम. ठीक, लेकिन मालवेसी फैमिली, समझ रहे बेटे, मालवेसी फैमिली में क्या पाए जाते हैं? इपिकैलिक्स पाए जाते हैं, चाइना रोज जाते हैं, सूफ्लावर जिसको कहते हैं, गुड़हल कहते हो, हमारे छत्तीसगढ़ में दसमत भी कहते हैं, जासूर भी कहते हैं, तो यहां पर बेटे इपिकैलिक्स भी पाया जाता है. अब देखिए, हम बोल रहे हैं कि फ्लावर एक स्टेम है, शूट है, तो इसमें नोड और इंटरनोड होना चाहिए. ठीक, और दूसरी बात ये बोल रहे हैं कि कैलिक्स, करोला, एंड्रोशियम, गायनोशियम को हम लिप्स कह रहे हैं, तो ये चारों पार्ट नोड से ही राइज होंगे. ठीक है, तो ये नोड है, ये नोड है, ये नोड है बेटे, ये कितने नोड बन गए यहां पर? अभी एक साइड कर लिए हम, तो पांच नोड दिख रहे हैं. तो निश्चित मानिए अगर ये दोनों नोड है तो इनके बीच वाला स्थान क्या होगा? इंटर नोड होगा. ठीक है, ये इंटर नोड होगा, ये गैप इंटर नोड, ये गैप इंटर नोड. ठीक है, और मैंने ये भी बोला है कि कोई जरूरी नहीं है कि ये चारों इंटर नोड चार हो जाए बेटे, एक दो तीन चार, कोई जरूरी नहीं है कि ये चारों इंटर नोड एक ही फ्लावर में दिखाई दे. हो सकता है एक में भी दिख सकते हैं या अलग अलग फ्लावर में अलग अलग इंटर नोड दिखाई दे सकते. अब आइए इसी को डिस्कस करते हैं कि चार इंटर नोड होगा. एक तो पहला इंटर नोड ये होगा दैट प्रेजेंट इन बिटवीन इपिकैलिक्स एंड कैलिक्स. तो इपिकैलिक्स और कैलिक्स के बीच जो इंटर नोड पाया जाता है उसे हम एंथोफोर कहते हैं. रिपीट अगेन, द इंटर नोड प्रेजेंट इन बिटवीन इपिकैलिक्स एंड कैलिक्स इज नोन एज एंथोफोर. और एंथोफोर को ऑब्जर्व किया गया है साइलेन प्लांट के फ्लावर में ऑब्जर्व किया गया है. दूसरे इंटर नोड आता है बेटे कौन सा? ये कैलिक्स और करोला के बीच है. तो द इंटर नोड प्रेजेंट, द इंटर नोड प्रेजेंट इन बिटवीन कैलिक्स एंड करोला इज नोन एज कार्पोफोर. और ये कार्पोफोर पाया जाता है ट्रियोड प्लांट के फ्लावर में. ठीक, थर्ड इंटर नोड आते हैं वो है एंड्रोफोर है. ठीक, एंड्रोफोर यानी ये जो करोला यानी पेटल और एंड्रोशियम के बीच जो इंटर नोड है इसे हम एंड्रोफोर कहते हैं. लिखा हुआ बेटे इंटर नोड प्रेजेंट इन बिटवीन करोला एंड स्टेमन. ठीक है, तो इसे हम एंड्रोफोर कहते हैं. और एंड्रोफोर कहां खोजा गया बेटे? पेसी फ्लोरल प्लांट में, है ना, पेसी फ्लोरल प्लांट के फ्लावर में. और फोर्थ इंटर नोड आता है जिसे हम गाइनोफोर कहते हैं. और ये गाइनोफोर प्रेजेंट इन बिटवीन एंड्रोशियम एंड गाइनोशियम. दैट इज द इंटर नोड प्रेजेंट इन बिटवीन एंड्रोशियम एंड गाइनोशियम इज नोन एज गाइनोफोर. और इसका एग्जांपल किस फ्लावर में देखा गया है? क्लियोम के फ्लावर में देखा गया. अब इसी का देखिए बेटे, गोथे ने किस प्लांट, किस फ्लावर के प्लांट पर किया? ये क्लियोम गाइनेंड्रा. और इन्होंने देखा कि क्लियोम गाइनेंड्रा में ये एंड्रोफोर और ये गाइनोफोर आपस में फ्यूज हो गए थे. ठीक है, गोथे ने क्लियोम गाइनेंड्रा में देखा कि एंड्रोफोर और गाइनोफोर क्या हो गए थे? फ्यूज हो गए थे, जिसे हम कलेक्टिवली क्या बोलते हैं? गाइनेंड्रोफोर कहते हैं. तो इतना आपको लिखना है बेटे, तब जाके आपको 3 or 4 मार्क मिलेगा. क्वेश्चन क्या था? हाउ यू विल प्रूव दैट फ्लावर इज द मॉडिफाइड सूट. ये क्वेश्चन था बेटे जिसको आपको एक्सप्लेन
करना है, ठीक है। स्क्रीनशॉट ले लीजिए, सिनोप्सिस में देखते हैं पूरे। अभी मैंने बताया थे कि पूरा सेक्सुअल रिप्रोडक्शन इन प्लांट वाला जो चैप्टर है उसे हम 11 सब हेडिंग्स में डिवाइड करते हैं और इन्हीं हेडिंग्स के अंदर हम पूरा चैप्टर को पढ़ेंगे, तो आपको समझने में भी और याद रखने में भी आसानी होगा। पूरे चैप्टर में हम पहला टॉपिक लेंगे बेटे स्ट्रक्चर ऑफ मेल सेक्स ऑर्गन, यानी स्ट्रक्चर ऑफ एंड्रोशियम या स्टेमन पढ़ेंगे। दूसरा है माइक्रोस्पोरोजेनेसिस, यानी फॉर्मेशन ऑफ माइक्रोस्पोर, ठीक है, इन द एंथरलोब। माइक्रोस्पोर यानी पॉलन ग्रेन, ठीक है, पॉलन ग्रेन को ही माइक्रोस्पोर कहते हैं। और एंथरलोब के अंदर जो पॉलन चेंबर होता है, पॉलन से होता है, उसे माइक्रोस्पोरेंजियम कहते हैं। तो फॉर्मेशन ऑफ माइक्रोस्पोर यानी पॉलन ग्रेन इन द एंथर इज नोन एज माइक्रोस्पोरोजेनेसिस। थर्ड आता है माइक्रोगेमेटोजेनेसिस, ठीक है, फॉर्मेशन ऑफ माइक्रोगेमेट यानी मेल गेमेट, ठीक है। तो फॉर्मेशन ऑफ माइक्रोगेमेट या मेल गेमेट फ्रॉम द माइक्रोस्पोर यानी पॉलन ग्रेन, तो पॉलन ग्रेन से जो मेल गेमेट बनता है उसे हम माइक्रोगेमेटोजेनेसिस कहते हैं। फोर्थ पढ़ेंगे बेटे स्ट्रक्चर ऑफ फीमेल सेक्स ऑर्गन यानी गाइनोशियम प्लूरल में, और सिंगुलर में क्या बोलते हैं, कार्पल या पिस्टिल कहते हैं। स्टिग्मा स्टाइल और ओवरी के बारे में पढ़ेंगे। नेक्स्ट आता है फिफ्थ हेडिंग है मैक्रो या मेगा स्पोरोजेनेसिस, मेगा या मैक्रो स्पोरोजेनेसिस यानी ओवरी के ओव्यूल के अंदर, ओवरी के ओव्यूल के अंदर मेगा स्पोर्स के फॉर्मेशन को मेगा स्पोरोजेनेसिस कहते हैं। उसी प्रकार मैक्रो या मेगा गेमेटोजेनेसिस जो मेगा स्पोर बने हैं उससे फीमेल गेमेट यानी मेगा गेम के फॉर्मेशन को मैक्रो गेमेटोजेनेसिस कहते हैं। पॉलिनेशन ये तो मालूम है, ठीक है, ट्रांसफर ऑफ पॉलन ग्रेन फ्रॉम एंथर टू स्टिग्मा, ठीक है, ट्रांसफर ऑफ पॉलन ग्रेन फ्रॉम एंथर टू स्टिग्मा इज नोन एज पॉलिनेशन। और फिर आता है फर्टिलाइजेशन, ठीक है, फ्यूजन ऑफ मेल एंड फीमेल गैमेट टू फॉर्म द जायगोट इज नोन एज फर्टिलाइजेशन। और हमको ये भी मालूम बेटे कि एंजियोस्पर्म में डबल फर्टिलाइजेशन होता है लेकिन जिम्नोस्पर्म में सिंगल फर्टिलाइजेशन होता है। फिर नाइन्थ पॉइंट आते हैं फॉर्मेशन ऑफ एंडोस्पर्म, ठीक है, जो ट्रिप्लॉयड सेल्स बनते हैं एंडोस्पर्म इनिशियल से डबल फर्टिलाइजेशन के द्वारा, यानी डबल फर्टिलाइजेशन से जो ट्रिप्लॉयड एंडोस्पर्म इनिशियल सेल बनते हैं उससे पहले एंडोस्पर्म बनेंगे, ठीक, फिर बाद में जो जायगोट बनी है उससे एम्ब्रियो बनता है, उसे हम एम्ब्रियोजेनेसिस कहते हैं। फिर इतना होने के बाद सीड कैसे बनते हैं और फ्रूट कैसे बनते हैं इसे हम देखेंगे। अब आते हैं बेटे हमारे पहला जो हेडिंग है स्ट्रक्चर ऑफ मेल सेक्स ऑर्गन। हमको मालूम है मेल सेक्स ऑर्गन ऑफ द एंजियोस्पर्मिक प्लांट, ठीक है, एंजियोस्पर्मिक प्लांट के मेल सेक्स ऑर्गन को हम एंड्रोशियम कहते हैं। एंड्रोशियम प्लूरल वर्ड अर्थात ग्रुप ऑफ मेल सेक्स ऑर्गन, ठीक है, एंड्रोशियम। और सिंगल मेल सेक्स ऑर्गन को क्या बोलते हैं, स्टेमन कहते हैं, ठीक, यानी ग्रुप ऑफ स्टेमन दैट इज द एंड्रोशियम। अब देखते बेटे स्टेमन का यहां डायग्राम बना है, कोई भी स्टेमन हो उसके
तीन पार्ट होते हैं, ठीक। पहला होता है एंथर लोब, ठीक, फिर फिलामेंट होता है, और इन दोनों को जोड़ने वाला क्या होता है, कनेक्टिव होता है। एंथर लोब जो देख रहे हैं बेटे, या तो ये सिंगल लोब हो सकते हैं, ठीक है, या फिर डबल लोब होते हैं। यदि एंथर लोब सिंगल है तो उसे हम मोनोथिकस कहते हैं, ठीक है। और ये मोनोथिकस कंडीशन आपको मालवेसी फैमिली के चाइना रोज में देखने को मिलता है, जहां पर एंथर लोब सिंगल है और कैसे होते हैं, किडनी शेप्ड होता है। जबकि इसको छोड़ दें तो अगर जितने भी एंजियोस्पर्मिक प्लांट है सब में, ठीक है, अगर इसको छोड़ दे तो जितने भी एंजियोस्पर्मिक प्लांट है सब में जो एंथर लोब है वो दो होता है, ठीक, और इसे हम डायथिकस कंडीशन कहते हैं। अब बेटे आगे चलते हैं एडहेशन, जहां से क्वेश्चन आता है, ठीक है, और एडहेशन मतलब ओरिएंटेशन ऑफ स्टेमस ऑन थैलेमस। थैलेमस पर स्टेमस किस पैटर्न में डिस्ट्रीब्यूटेड है, कैसे अरेंज्ड है, इसे ही हम एडहेशन कहते हैं। अब इसमें एडहेशन बेटे हमने तीन हेडिंग यहां पर लिए, पहला है पॉलीएंड्रस, ठीक है। अब पॉलीएंड्रस मतलब व्हेन स्टेमस आर प्रेजेंट थैलेमस इन थ्री फॉर्म, यानी स्टेमन कैसे, एंड्रोसियम मेनी स्टेमन्स है, तो लिखा हुआ बेटे है ना, व्हेन व्हेन ऑल स्टेमन्स आर प्रेजेंट ऑन थैलेमस इन थ्री फॉर्म, ठीक है बेटे, थैलेमस पर सभी स्टेमन अलग अलग दिख रहे हैं तो इसे हम पॉलीएंड्रस कहते हैं, ठीक। और इसे चाहो तो हम ऐसे भी प्रेजेंट करते हैं, A इनफाइनाइट भी कर सकते हो, अगर 5-10 है तो A5 भी कर सकते हो, या A10 जितना नंबर है ऐसे लिख सकते हो। दूसरा, ठीक है, पॉलीएंड्रस बहुत प्लांट में मिलते होते हैं। सेकंड सिनजेनेशियस, ठीक है, सिनजेनेशियस ये देख रहे हो, ये सिनजेनेशियस, सिंजेनेसिस में क्या है, सभी स्टेमंस के एंथर लोब फ्यूज्ड है और उनके फिलामेंट क्या है, फ्री, तो उसे हम सिंजेनेसियस कहते हैं। दैट इज व्हेन द एंथर लोब्स आर ऑल द स्टेमंस आर फ्यूज्ड टुगेदर, व्हेन एंथर लोब्स आर ऑल स्टेमंस आर फ्यूज्ड टुगेदर बट देयर फिलामेंट्स आर फ्री फ्रॉम ईच अदर, नोन एज सिंजेनेसियस कहते हैं। और इसका एग्जांपल क्या बताया था सिंजेनेसियस का, है ये लिखा हुआ है सनफ्लावर हेलियंथस एनस, ठीक है, जो कंपोजिटिव फैमिली में आता है, फ्लावर फैमिली जिसे कहते हैं, ठीक। थर्ड आते हैं बेटे सिलेंड्रस, सिलेंड्रस में देख रहे हो बेटे यहां पर कैसे फ्यूज्ड एंथर, ठीक है, एंथर लोब है और यहां भी फ्यूज्ड क्या है, फिलामेंट है, ठीक है, तो सभी एंथर लोब फ्यूज्ड है, वैसे सभी फिलामेंट फ्यूज्ड है, तो इसे हम सिलेंड्रस कंडीशन कहते हैं। और ये हमको मिलता है कुकुरबिटेसी में, मिलता है कद्दू के फ्लावर है, खीरा है, ककड़ी है, तरोई है, परवल है, करेला है, टिंडा है, ठीक है, इनके सभी के फ्लावर में हमको ये कंडीशन देखने को मिलता है। तो ये था इसका समराइज्ड है। तो नेक्स्ट है एडेल्पस कंडीशन, एडेल्पस द एंथर लोब्स आर फ्री, ठीक है, व्हेन द एंथर लोब्स ऑफ ऑल स्टेमंस, व्हेन एंथर लोब्स ऑफ
all stamens are free, but their filaments get fused here to form the staminal stalk known as adelphous condition. यानी सभी स्टेमन के इंटरलोब्स फ्री हैं, लेकिन उनके फिलामेंट जुड़कर स्टेमिनल स्टॉक बना रहा है, तो उस कंडीशन को हम एडेल्बस कंडीशन कहते हैं। इनमें से जो ज्यादातर पूछा जाता है वो क्वेश्चन ये है बेटे कि पेप्लियोनेसी फैमिली में ये ए 9+1 9 किसमें रहेगा बेटे, ब्रैकेट में रहते हैं और ये लंबे रहते हैं और ये जो सिंगल है छोटे स्टेमिनल स्टॉक रहता है, ठीक है। चलिए अब एडेल्फस के प्रकार देखें। एडेल्फस तीन प्रकार के होते हैं, मोनोडेल्फस, डाइडेल्फस और पॉलीडेल्फस। यदि ठीक है सभी स्टेमन्स के फिलामेंट फ्यूज होकर सिंगल स्टेमिनल स्टॉक बनाते हैं तो उसे हम मोनोडेल्फस कहते हैं, ठीक है भाई। एडेल्फस में क्या है, एंथैल्पी है, फिलामेंट फ्यूज्ड है। एडेल्फस में क्या है, एंथैल्पी और फिलामेंट फ्यूज्ड है, और फ्यूज होकर यदि वो सिंगल स्टेमिनल स्टॉक बना रहा है तो उसे हम मोनोडेल्फस कंडीशन कहते हैं। और मोनोडेल्फस कंडीशन हमको देखने को मिलता है मालवेसी फैमिली के चाइना रोज यानी गुड़हल में देखने को मिलता है। जैसे गुड़हल में आप देखेंगे तो ये वाला डायग्राम दिखेगा, ठीक। तो ये जो ब्लू कलर से दिख रहा है ये एंथर लोब्स हैं और रेड कलर से दिख रहा है ये गाइनोशियम का पार्ट है, पाइप दिखेगी आप। डाइडेल्फस यदि सभी स्टेमन्स के फिलामेंट फ्यूज होकर दो स्टेमिनल स्टॉक बनाते हैं, ठीक है, तो उसे हम डाइडेल्फस कंडीशन कहते हैं। और डाइडेल्फस कंडीशन हमको देखने को मिलता है कहां पर देखने को मिलता है, लेविएटी फैमिली में देखने को मिलता है, रोजिफेरी में देखने को मिलता है और रोजेसी फैमिली में देखने को मिलता है। अब डाइडेल्फस तीन प्रकार के हैं, डीडाइनेमस, टेट्राडाइनेमस और हेट्रोडाइनेमस। डीडाइनेमस हमको सेक्रेड बेसिल यानी तुलसी, ठीक, ये जिसका बॉटनिकल नेम क्या है ऑसिमम सेंटम, ये लेविएटी फैमिली में आता है। इसमें भी टोटल नंबर ऑफ स्टेमन 4 होते हैं, ठीक भाई। डाइडेल्फस यानी क्या बनेगा, दो स्टेमिनल स्टॉक बनेगा, ठीक। और डी डाइनेमस यानी दो स्टेमिनल स्टॉक बनेंगे लेकिन हर एक स्टेमिनल स्टॉक किसके, दो स्टेमन के फिलामेंट के फ्यूजन से बना है। तो डी डाइनेमस में टोटल 4 स्टेमन होते हैं, इनमें से 2 स्टेमन आपस में फ्यूज होकर लॉन्ग स्टेमिनल स्टॉक बना रहा है जबकि 2 आपस में फ्यूज होकर स्मॉल या शॉर्ट स्टेमिनल स्टॉक बना रहा है, तो इसे डी डायनेमस कहते हैं। टेट्राडाइनेमस, ठीक है, टेट्राडाइनेमस 4 और डायनेमस यानी स्टेमिनल स्टॉक, यहां भी 2 स्टेमिनल स्टॉक बन रहा है लेकिन यहां पर टोटल नंबर ऑफ स्टेमिनल कितने हैं, 6 है, ठीक, जिनमें से 4 आपस में फ्यूज होकर लॉन्ग स्टेमिनल स्टॉक बना रहा है जबकि 2 शॉर्ट स्टेमिनल स्टॉक बना रहा है। हेट्रोडाइनेमस कंडीशन में हमको रोज में देखने को मिलता है जिसमें कई स्टेमन आपस में फ्यूज होकर है ना, ये देखो स्टेमिनल स्टॉक बना रहा है लेकिन स्टेमिनल स्टॉक कितने बनेंगे, 2 ही बनेंगे और हर एक स्टॉक में जुड़ने वाले स्टेमन मेनी होते। फिर आते हैं पॉलीडेल्फस जिसमें बहुत सारे मोर देन 2 स्टेमिनल स्टॉक्स बनेंगे और ये देखने को मिलता है पेप्लियोनेसी में देखने को मिलता है।